हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं स्मिता। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि आप घर पर किस तरह से किशमिश या मुनक्का रेडी कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देख रहे हैं दो तरह की किशमिश मेरे पास है, एक डार्क कलर की और एक लाइट कलर की, यानी कि एक ग्रीन अंगूर से बनी है और एक बनी है ब्लैक ग्रेप से, जो कि मार्केट में विंटर में बहुत इजीली मिलती हैं और काफ़ी सस्ती मिलती हैं। तो इस टाइम पे आप अगर इस तरह से किशमिश बनाकर रख लेंगे तो आपको पूरे साल कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली, आप पूरे साल इनको खा सकते हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे जो घर पर बनी हुई किशमिश है वो काफ़ी अच्छी होती है टेस्ट में भी और देखने में भी, क्योंकि काफ़ी सफाई से बनती है। घर पर हम पूरी सफाई का ध्यान रखते हैं और टेस्ट तो काफ़ी अमेजिंग होता है। आप सरप्राइज़ हो जाएंगे जब आप इस तरह से घर पर बनाएंगे कि इनका टेस्ट मार्केट वाली किशमिश से बिल्कुल डिफरेंट होगा। काफ़ी खट्टी मीठी टेस्ट वाली ये किशमिश बनती हैं। तो आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना फीडबैक शेयर करना नहीं भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले मैंने यहाँ पे ग्रेप्स लिए हैं और इनको मैंने अच्छे से वॉश करके एक पानी से भरे बोल में इनको रखा हुआ है ताकि जो डस्ट वगैरह है वो भी नीचे बैठ जाए। और यहाँ पे जब आप अंगूर का सिलेक्शन करें तो अंगूर आप पके हुए लें जो अच्छे मीठे हों। साइज़ आप लंबा अंगूर ले सकते हैं, गोल अंगूर ले सकते हैं, वो आपकी अपनी चॉइस है। जिस तरह का आप अंगूर लेंगे उसी तरह की आपकी किशमिश बनेगी। तो यहाँ पर अभी लंबे वाले जो अंगूर हैं वो काफ़ी अच्छे और मीठे आ रहे हैं, तो मैंने यही लिए हैं। और काफ़ी लंबे वाले अंगूर ये हैं, तो इनकी किशमिश भी आपने देखी काफ़ी लंबी बनी थी। तो इनको इस तरह से अच्छे से पानी से एक बार वॉश कर लेंगे। अगर आपको इस तरह से निकालने के बाद भी लगता है कि इनको धोने की ज़रूरत है तो आप एक बार और इसे वॉश कर लें। और इसमें से कोई गला हुआ या हल्का सा दाग वाला ग्रेप है तो उसको आप नहीं लें, क्योंकि आप इसको ड्राई करेंगे उसके बाद स्टोर करके रखेंगे मे बी साल भर के लिए, तो उस टाइम पे जो ख़राब वाला है वो और को भी ख़राब कर सकता है। तो क्लीन लें, जो बहुत अच्छी क्वालिटी के अंगूर हैं वही आप इसमें सेलेक्ट करें किशमिश बनाने के लिए। यहाँ पर ये अंगूर मैंने ले लिए हैं, इनको एक बार और मैंने वॉश कर लिया है और इसके बाद देख रही हूँ कि इसमें से जो भी कुछ हल्के से दागे हैं उनको मैं इसमें से हटा दूँगी। अब इन अंगूर को हमने बॉईल करना है। तो बॉईल करने के लिए आप किसी भी स्टीमर में पानी को रख लें और अच्छे से पतीले का यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर ये पानी को अच्छे से बॉईल कर लिया है और जब बॉईल आ जाए पानी में फिर आप उसमें अंगूर को ऐड करें। ठंडे पानी में नहीं करें, अदरवाइज़ फिर उसकी स्किन बहुत सॉफ्ट हो जाएगी और स्किन फटना ठीक नहीं होता इसके लिए। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि अंगूर ने अपना रंग बदलना शुरू कर दिया। मेरे हाथ में जो अंगूर है उसका रंग बिल्कुल ग्रीन है और जो बाकी के अंगूर हैं वो हल्के से येलोइश हो गए हैं। इनको आप बहुत ज़्यादा हिलाएं नहीं, अगर आपको ज़रूरत लगती है तो हल्का सा आप हिला सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आपने स्पेस अच्छा दिया हुआ है, यानी कि आपने पतीला बड़ा लिया हुआ है, तो आप थोड़ी देर में देखेंगे कि सारे अंगूर पानी के ऊपर आ जाएंगे, तली पे कोई नहीं बैठा होगा। तो यही राइट टाइम है इनको अलग करने का। तो इनको हम जस्ट छान लेंगे और किसी प्लेट में ले लेंगे। आप ध्यान रखें कि कभी भी इनकी स्किन नहीं फटे, अगर स्किन फटती है तो उसमें से जूसेस निकल जाएंगे और फिर जो आपकी किशमिश बनेगी वो थोड़ी सी फीकी बन सकती है। तो इसलिए आप इनको फटने से पहले ही निकाल लें। और इनको पता करने का यही तरीका है कि जब आपकी किशमिश ऊपर आ जाए पानी के तो बस वो रेडी हैं। तो यहाँ पर इनको हम ड्राई करेंगे। तो ड्राई करने के लिए मैंने एक मलमल का कपड़ा बिछाया है ट्रे के ऊपर, उसके ऊपर फिर वन बाय वन इनको इस तरह से अरेंज कर दिया है ताकि ये सारे एक दूसरे को ओवरलैप नहीं करें। इस तरह से अच्छे से ट्रे में अरेंज करने के बाद मैंने इनको धूप में सुखा दिया है। और आप देख सकते हैं मॉर्निंग में मैंने ये अराउंड 9 o'clock रखे थे
और ये मैं आपको दूसरी जो क्लिप दिखा रही हूँ ये है 1 बजे के आसपास की। तो आप देख सकते हैं इन्होंने रंग भी बदलना शुरू कर दिया है और काफ़ी श्रिंक ये हो गए हैं, लेकिन आज धूप उतनी तेज़ नहीं है तो इनको काफ़ी टाइम लगने वाला है। तब तक मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ दूसरी किशमिश की रेसिपी जो कि मैं बना रही हूँ ब्लैक ग्रेप के साथ में। तो यहाँ पर गोल वाले बहुत ही मीठे ग्रेप्स हैं मेरे पास ये। तो जो ये काले वाले ग्रेप्स होते हैं इनको बनाने का तरीका उससे बिल्कुल डिफरेंट है जो फर्स्ट हमने बनाया था। तो यहाँ पर जो स्टीमर हमने पानी के लिए रखा था उसमें पानी बॉईल करेंगे और ऊपर स्ट्रेनर रख के या कोई जाली आप रख दें। मैं यहाँ पर स्टीमर का पार्ट ही रख रही हूँ, उसमें मैंने ये सारे ब्लैक ग्रेप्स फैला दिए हैं। इनको इस तरह से स्टीम करके कुक करेंगे क्योंकि इनकी स्किन बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं विदिन 3 मिनट ये इस तरह से हो गए हैं और इनके फटने से इनमें से बहुत सारा जूस भी निकल आता है। तो आप यहाँ पर ध्यान रखें कि ये फटे नहीं, और अगर आप इनको पानी में बॉईल करते हैं तो सारा जूस पानी में चला जाएगा और फिर ये जो किशमिश बनेगी वो बहुत ही फीकी बनती है। तो यहाँ पर मैंने 3 मिनट के लिए इसको इस तरह से स्टीम किया था और आपने देखा पानी भी उस टाइम हल्का सा गर्म था क्योंकि मैंने पहले ग्रेप्स के लिए यूज़ किया था सेम पानी को। बस उसके ऊपर मैंने ये स्टीमर रखने के बाद गैस को ऑन किया था और 2 या 3 मिनट में आपके ये ग्रेप्स हो जाएंगे। आपको लगेगा 1-2 फटने लगे हैं तो बस ये हो गए हैं। तो इस तरह से इनको भी एक टॉवल के ऊपर मैंने इस तरह से ले लिए हैं और आप देख सकते हैं कितना कलर भी ये छोड़ रहे हैं। तो इनको भी इसी तरह से खुला खुला फैला देंगे ताकि एक दूसरे को ओवरलैप नहीं करें और काफ़ी अच्छे से इनको धूप दिखाएंगे। इन ग्रेप्स को भी मैंने इसी तरह से धूप में रख दिया है और 1-2 घंटे बाद आप देखेंगे इस तरह के ये हो जाते हैं। इन ग्रेप्स को सूखने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है, तो नेक्स्ट डे भी मैं इनको सुखा रही हूँ क्योंकि फर्स्ट डे ये बहुत अच्छे से ड्राई नहीं हुए हैं। वाइट वाले तो फिर भी रेडी हो गए हैं पर दूसरे वाले आप देख सकते हैं इनमें कहीं कहीं आपको पानी दिखेगा। तो इनको एक दिन और सुखा मैंने दिया था और उसके बाद आप देख सकते हैं मेरी दोनों किशमिश रेडी हो गई हैं और आप इनका कलर देखिए बहुत ही अच्छे से ये ड्राई हो गई हैं। और आप 2 दिन में नहीं होती हैं किशमिश तो आप 3 दिन इनको पूरा अच्छी धूप लगा के सुखाएं। बस ये कलर चेंज नहीं करें, कलर इनका गोल्डन ही रहे, बस उतना आपको सुखाना है, इसमें कोई मॉइस्चर नहीं रहे। फिर आप इनको आराम से स्टोर करके रख सकते हैं। आप यहाँ पे किशमिश का साइज़ देख सकते हैं कितना बढ़िया इसका साइज़ है और इनका टेस्ट काफ़ी अमेजिंग रहता है। जितना अच्छा टेस्ट का आप ग्रेप लेंगे उतनी टेस्टी आपकी किशमिश बनकर रेडी होगी। एक्स्ट्रा कोई शुगर नहीं है, जो नेचुरल शुगर इसकी है वही इसमें है। इसी तरह से ब्लैक वाले ग्रेप्स भी बहुत ही अच्छे से ड्राई हुए हैं और इनका टेस्ट वाइट वाले ग्रेप्स से भी ज़्यादा मुझे अच्छा लगा। मैं मार्केट से इस तरह के किशमिश लेके आती थी, इन्हें ब्लैक वाली किशमिश को क्या कहते हैं मुझे नाम नहीं याद आ रहा है, बट ये बहुत ही अच्छी होती हैं हीमोग्लोबिन के लिए। अगर आप हीमोग्लोबिन कम है आपका उसको बढ़ाने के लिए ये वाली किशमिश अगर आप सोक करके मॉर्निंग में लें तो आपका हीमोग्लोबिन इम्प्रूव हो जाता है। तो इनका टेस्ट काफ़ी अच्छा है, आप भी ये ट्राई करके देखें, आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर पसंद आया आपको ये रेसिपी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। मिलती हूँ आपसे किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। मेरी मेहनत के लिए एक लाइक करना तो बनता है, तो लाइक किए बिना नहीं जाएं। थैंक्स फॉर वॉचिंग, हैव अ नाइस डे।